पूरा लास्ट तक वीडियो देखिएगा दोस्तों। हंसते हंसते भाभी नमस्ते। काट ले गया है बात। हट साला, नमस्ते सलाम बाद में करना, पहले काट दो भाभी को। ये लीजिए भाभी की कार्ड। रुको जरा। अरे साले रुको तुम लोग को बताते हैं। जा रहा है। साला चुपचाप यहाँ से निकल लो, इन्हें बहुत भयंकर पिटाई होने वाली है। और अभी तो रुको, साला कौन हमारे बीबी परेशान किया है रे? लेके पड़ गया ऊपर।